गुड इवनिंग टू ऑल स्टूडेंट्स। आवाज आ रही होगी सबको। तो एक मैं इमेज आपको दिखाता हूं और वो आपको पहचानना है कि वो क्या चीज है। राइट। तो एक मैं आपको इमेज दिखा रहा हूँ बड़ी मजेदार सी, और आपको ये बताना है कि ये क्या है। कितने लोगों ने इसको देखा है, पहचानते हैं, ये आपको बताना है। जल्दी से आप लोग लिखो। वेरी गुड। तो सभी लोग, ज्यादातर लोग पहचानते हैं, है ना। नेबुलाइजर है ये, नेबुलाइजर है। लेकिन वास्तव में इसको कितने लोगों ने देखा है, इस मशीन को, या इससे मिलती जुलती मशीन को? जिन लोगों ने देखा है वो लोग यस लिखें। यस। दिनेश, अफजल खान, जाकिर अहमद, रंजन, तारिक यार खान, आदर्श, कादिर, दीपिका, अनु, रिया ने कोविड टाइम में देखा है, राहुल राज, मुबाशरा, नवीन। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो बहुत सारे लोगों ने इस मशीन को देखा है ना। और इसकी हम लोगों ने बात करी थी। ठीक है। तो इस मशीन के बारे में जो हम लोगों ने बात करी थी, आप लोग देख लो। है ना, ये यहाँ पे लिखा भी है नेबुलाइजर। ये नेबुलाइजर मशीन है। और इस मशीन में कुछ ऐसा नहीं है। ये यहाँ पे सिर्फ एक क्या होता है, एक पंप लगा होता है ना। और जो कि क्या करता है, एक इसको, है ना, जब हम लोग इलेक्ट्रिक से लगा देते हैं तो यहाँ से एयर फ्लो होने लगती है। ठीक है। ये चैम्बर आप देखो, यहाँ पे ये जो चैम्बर है, राइट, बल्कि ये वाला नहीं है। अलग अलग जगह पे अलग अलग होता है ना। कई बार रास्ते में होता है। ये तो मुझे लग रहा है कि ये वाला नहीं है, और इधर अंदर भी कहीं नहीं दिख रहा है। हम्म। तो ये रास्ते में, या हो सकता है यहीं पे। ये देखोगे आप मशीन तो समझ में आ जाएगा। जहाँ पे हम लोग मेडिसिन डालते हैं, मेडिसिन डालते हैं, है ना। ये मेडिसिन हमारी कैसी होती हैं, लिक्विड फॉर्म में होती हैं। लिक्विड फॉर्म में होती हैं। ज्यादातर वो कहीं ना कहीं बीच में लगा रहता है इस टाइप से, है ना। ये मुझे लगता है ये तो अटैचमेंट है। लेकिन ठीक है, अभी इसमें मशीन में पता नहीं चल रहा है। आप देखोगे तो खुद ही समझ में आ जाएगा। और ये लिक्विड फॉर्म जो होती हैं, ये वेपर्स के फॉर्म में, वेपर्स के फॉर्म में, है ना, इनहेल हो जाती हैं इन लंग्स। ठीक है। तो बहुत सारी दवाइयां हम इन मेडिसिन से दे सकते हैं, जो कि क्या होती हैं, सीधे फेफड़े में पहुंच जाती हैं। ठीक है। इसमें फायदा क्या होता है, ये मास्क लगा होता है। इस मास्क को हम लोग क्या करते हैं, अपनी नाक पे लगा लेते हैं, है ना। और यहाँ से जो हमारी वेपर्स निकलती हैं, वो हमारी ब्रीदिंग के साथ में अंदर जाती रहती हैं। तो इसमें सबसे अच्छी बात क्या होती है कि आपने अगर इसको 15-20 मिनट तक लगा दिया, तो हर सांस के साथ, हर ब्रेथ के साथ, ये जो ड्रग है ये आपके फेफड़े में जाती रहेगी। थोड़ी देर में क्या होता है, क्योंकि लगातार ड्रग आपके फेफड़े में जा रही है, तो पूरे फेफड़े में ये ड्रग आपके पहुंच जाएगी। नॉर्मली क्या होता है, जैसे एस्थमा है या कफ है, इन सब में क्या होता है ना, कि आप अगर इनहेल करेंगे, जैसे इनहेलर आपने देखे होंगे, तो इसमें जो है इनहेलर से पूरे फेफड़े में ड्रग नहीं पहुंच पाती है, क्योंकि आप एक बार या दो बार आपने पफ ले लिए, है ना, उसको पुश करते हैं और अंदर खींच लेते हैं। लेकिन उससे उतना बढ़िया दवा जो है पूरे फेफड़े में नहीं पहुंचेगी। इसमें आपने क्या करा, है ना, 10-15 मिनट के लिए आपने लगातार लगा दिया, तो पूरे फेफड़े में दवा पूरा अच्छे से पहुंच जाती है। ठीक है। तो इस वजह से अगर सीवियर होता है या मॉडरेट अस्थमा होता है ना, जहां पे हमारा इनहेलर काम नहीं करता, वहां पे हम मरीज को एडमिट करके नेबुलाइजेशन से दवाइयां दे देते हैं। ये फायदा होता है। ठीक है। तो ये बात सबको समझ में आ गई होगी।
अब आप देखो लास्ट टर्न पे हम लोगों ने क्या बातें करी थी। ये देखिए मैंने आपको लास्ट टर्न पे पढ़ाया था। मैं शायद पीडीएफ शेयर करना भूल गया था। एक्चुअली मैंने बताया है कि थोड़ा सा ये जनवरी फरवरी हमारा ये एग्जामिनेशन सीजन रहता है, तो मैं उतना टाइम नहीं दे पा रहा हूँ आप लोगों को, है ना। तो ये वही मशीन है जिसका हमने डायग्राम बताया था। और ये दवाई हमने बताई थी जैसे एसिटाइल सिस्टीन, ये कोविड के समय में भी जो है खूब दी गई है लोगों को, है ना। एसिटाइल सिस्टीन, कार्बोसिस्टीन। इसके अलावा जो है एस्थमा की बहुत सारी दवाइयां हैं जो हम लोग बाद में पढ़ेंगे, सल्बूटामाल है जैसे, है ना। और बहुत सारे इनहेल्ड स्टेरॉइड्स हैं जिनको हम लोग इस नेबुलाइजर मशीन से देते हैं। फिर हमने बात करी थी कि कफ जो है वो दो तरीके का होता है ना। अगर आपको याद हो, हम लोगों ने बात करी थी कफ जो है दो तरीके का होता है। एक तो ड्राई कफ और दूसरा प्रोडक्टिव कफ। ठीक है। ड्राई कफ में हम लोग देते हैं कफ सेंटर सप्रेसेंट, खांसी को दबा देते हैं। आयुर्वेदा और यूनानी वाले तो वैसे ही कहते हैं कि एलोपैथ वाले क्या करते हैं, बीमारी को दबा देते हैं। तो खांसी के केस में वास्तव में हम लोग यही करते हैं, सूखी खांसी ड्राई कफ को हम लोग दबा देते हैं। ऐसी दवाइयां जो कफ सेंटर को सप्रेस कर देती हैं, ऐसी दवाइयों को क्या बोलते हैं, जल्दी से बताओ। कल बताया था हमने, आपके पास अच्छा नोट्स नहीं होंगे, लेकिन याद होगा बहुत लोगों को जिन्होंने नोट्स बनाए होंगे। कई लोग जो है पढ़ाते पढ़ाते अपनी कॉपी पे नोट्स लिख लेते हैं, है ना। तो ऐसे लोगों को याद ज्यादा होता है क्योंकि एक बार वो सुनते हैं और एक बार वो लिखते हैं, है ना। देखो बहुत सारे बच्चे बता रहे हैं एंटीटसिव, तो ऐसे जो है हम लोग इनको दवाइयों को बोलते हैं एंटीटसिव। और ऐसी दवाइयां जो कि बलगम को निकालने में हेल्प करती हैं। वेरी गुड फरहाना, देवानंद मिश्रा, वेरी गुड। एक्सपेक्टोरेंट, एक्सपेक्टोरेंट, राइट। और लास्ट टर्न पे हम बता रहे थे और अच्छा भी लगा मुझे। मेरी एक स्टूडेंट है, मैं नाम भी बता देता हूँ, बेंगलोर से पढ़ती हैं, शिफा कौसर, जिन्होंने अभी तक हमारी कोई भी ऑनलाइन क्लास मिस नहीं करी है। आज पहली बार जो है वो क्लास में एब्सेंट है ना। और वो उनकी क्लास मिस हो रही है क्योंकि कहीं पे मैरिज वैरिज में शायद जाना था, पार्टी में है, नहीं लौट पाई हैं। तो आज बड़ा दुख हो रहा है उनको। तो ये मुझे अच्छा भी लग रहा है क्योंकि अभी तक हमेशा आपने देखा होगा रिप्लाई भी करती हैं चैट में। ऐसे बहुत सारे आप में से कई सारे और भी बच्चे होंगे जिन्होंने कोई भी एक भी क्लास शायद ना छोड़ी हो। ठीक है, तो तुम में से ऐसे कोई है, और भी कोई है जिन्होंने कोई एक क्लास ना छोड़ी हो अभी तक? सच सच बताना, मतलब यहाँ पे नाम लिखने के लिए मत बताना। रिया है, अनु है, डॉक्टर एस रंजन है, तीन बच्चे हो गए। रिया दो हैं, रिया ठीक है, रिया सिंह एंड रिया वन, चार बच्चे हैं, है ना। एक शिफा को मिला के पांच बच्चे हो गए। तो बहुत अच्छा लगता है कि ऐसे लोग हैं जिन्होंने पिछले 4 महीने 5 महीने से क्लास कर रहे हैं और एक भी क्लास नहीं छोड़ी है, जबकि रिकॉर्डिंग अवेलेबल होती है। और ये रिकॉर्डिंग जो है ये आप लोग देख सकते हो, है ना। ऑफलाइन में प्रॉब्लम होती थी कि आ, नहीं हो पाता था उसमें, लेकिन अभी तो आपके पास ऑप्शन है। लेकिन उसके बाद भी आप लोग इतने डेडिकेशन से क्लास करते हो, है ना। मेरा अगर बस चले तो मैं आपको पता नहीं कहाँ से कहाँ क्या करवा दूं, है ना। मेरा बहुत मन होता है कि मैं नीट की तैयारी कराऊं आप लोगों को, लेकिन इतने लेबोरियस हो आप लोग और इतने डेडिकेटेड हो पढ़ाई के लिए, तो मुझे लगता है आप लोग कुछ भी कर सकते हो। अगर आपको सही गाइडेंस मिल जाए, सही टीचर्स मिल जाए, सही आपको इन्वायरमेंट मिल जाए, है ना, सही से सुविधाएं मिल जाए, तो आप लोग कुछ भी कर सकते हो। इतना डेडिकेशन, और जहाँ पे हम लोग स्पेशली कंपटीशन की तैयारी नहीं करवा रहे हैं, और उसके बाद जो है आप लोग फिर भी इतने डेडिकेशन से पढ़ते हो, है ना, सिर्फ अपनी नॉलेज के लिए, अपने इंटरेस्ट के लिए। तो ये बात देख के और हमेशा बहुत अच्छा लगता है, बहुत खुशी भी होती है, राइट। यस रिया, है ना, इंटरेस्टेड होती है बिल्कुल। ऑफलाइन में जब हम लोग पढ़ाते थे तो बच्चे बोलते थे कि सर जो है ना, सिगरेट का नशा हो जाता है, ड्रिंक अल्कोहल का नशा हो जाता है, लेकिन यहाँ पे आपकी क्लास का भी नशा हो गया है। अगर हम लोग क्लास नहीं करते हैं या छुट्टी हो जाती है तो ऐसा लगता है जैसे लाइफ में कोई चीज रह गई।
तो ये होता है कि आप कितना जो है डेडिकेशन है ना। बहुत बढ़िया। 100% अटेंडेंस, बिल्कुल बिल्कुल करा जाएगा, बिल्कुल करा जाएगा, है ना। चलो पढ़ ले, नहीं तो बाकी बच्चे को लगता है बाकी बच्चे बोर होने लगते हैं। तो आगे हम लोग बात करते हैं, ठीक है। तो ये ड्राई कफ है और इसकी बात है। अब मैं आपको देखो कुछ बढ़िया बढ़िया चीजें दिखाता हूँ, है ना। पहले जो मैंने आपको कल एक चार्ट दिखाया था, ये कफ के लिए है। और इसमें अगर आप देखो तो कल हम लोगों ने बात करी थी कि हमारे पास एक्सपेक्टोरेंट्स हैं जो कि बलगम को निकालने में हेल्प करते हैं। और ये मैंने कहा था कि आप लोग याद कर लेना, सिक्रीशन इन्हांसर्स और म्यूकोलाइटिक्स। सिक्रीशन इन्हांसर क्या करते हैं, ये जो हमारे लंग्स में ट्रैकियोब्रोंकियल ट्री में उसकी ग्लैंड्स के सिक्रीशन को बढ़ा देते हैं। सिक्रीशन अगर बढ़ जाएगा तो बलगम पतला हो जाएगा, और बलगम पतला हो जाएगा तो खांसी के साथ इजीली बाहर निकल जाएगा, क्योंकि बलगम को हमें बाहर निकालना है। बलगम अगर फेफड़े में जमा हो जाएगा तो निमोनिया हो जाएगी। बैक्टीरिया, वायरस, माइक्रो ऑर्गेनिज्म बाहर नहीं निकल पाएंगे, फेफड़े में इन्फेक्शन हो जाएगा, डैमेज हो जाएगा। तो बलगम वाली खांसी में हमें बलगम को निकालना है और इन्फेक्शन को क्योर करना है। एंटीबैक्टीरियल हम लोग दे देते हैं, एंटीबायोटिक्स हम लोग स्टार्ट कर देते हैं। धीमे धीमे जैसे जैसे इन्फेक्शन खत्म हो जाता है, बलगम बनना बंद हो जाता है और पेशेंट हमारा ठीक होने लगता है। म्यूकोलाइटिक्स, इसमें क्या है कि जो म्यूकस है बलगम में, उसका लाइटिक्स, उसका ब्रेकडाउन करने वाली दवाई। तो ये बलगम को ब्रेक करने वाली दवाइयां हैं, राइट। ये भी बलगम को निकालने में हेल्प करती हैं। इनमें से आपको ये दो तो बहुत याद ही करनी है, ब्रोमहेक्सिन एंड एम्ब्रोक्सल। ये दोनों दवाइयां हम लोग बलगम को निकालने में यूज करते हैं, इनको आप लोग याद कर लेना। इसके बाद हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है, फेरेंजियल डिमलसेंट। फेरेंजियल डिमलसेंट, ये डिमलसेंट का मतलब क्या होता है? तो डिमलसेंट हम लोग ऐसी दवाइयों को बोलते हैं जो हमारे गले को आराम पहुंचाते हैं। जैसे देखो, खांसते खांसते हमारा गला छिल जाता है, घाव हो जाता है, दर्द होने लगता है, ठीक है। ऐसे में आयुर्वेदा में आप लोग क्या करते हो, क्योंकि गले में इतनी रगड़ लग जाती है खांसते खांसते, तो हमको लगता है कि गले को थोड़ा चिकना कर लो। तो गले को चिकना करने के लिए आप क्या करोगे? देखो, ग्लिसरीन का इस्तेमाल कर सकते हो, है ना। हनी, है ना, हनी का इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि उससे क्या होता है, गले को सूदिंग इफेक्ट मिलता है। गले को आराम, सूदिंग का मतलब जो आपको अच्छा लगे। जैसे जाड़ों में या कमर दर्द होता है तो हम लोग गरम गरम पानी की बोतल से सेकते हैं, तो कमर में अच्छा लगता है, दर्द हम लोग भूल जाते हैं। ऐसे ही गले में खांसते खांसते इतना पेन हो जाता है, रेडनेस होता है, इतना छिल जाता है, तो अगर उसमें कुछ चिकनाहट जैसी चीज लग जाए, है ना, तो हम लोग क्या होता है, गले को आराम मिल जाती है। ऐसी दवाइयों को हम लोग बोलते हैं फेरेंजियल डिमल्सेंट। इसी टाइप से अगर आप देखो लोजेंजेज, लोजेंजेज आप लोग समझते हो कि क्या चीज है? कोई बताएगा? लिख के बताओ उधर चैट में, लोजेंजेज क्या होते हैं। अगर लोजेंजेज आपको बताएं तो सीधे सीधे आप लोग बोल सकते हो चूसने वाली दवाइयां। आपने देखा होगा आयुर्वेदा के बहुत सारे प्रिपरेशन आते हैं, एलोपैथ के बहुत सारे प्रिपरेशन आते हैं। खांसी में हम लोग उसको दे देते हैं कि इसको चूसते रहो। अगर हम चूसते रहेंगे तो गले में लोकल इफेक्ट करते हैं। ये जो डिमल्सेंट्स हैं ये क्या करेंगे, लोकल इफेक्ट करते हैं। गले की जो म्यूकोसा है ना, जो अंदर की लेयर है, वहां पे वो लोकल इफेक्ट करते हैं। वहां की नर्वस सिस्टम को, इन्फ्लेमेशन को कम करते हैं, पेन को कम करते हैं, ठीक है। तो एक बार चैट सेक्शन में आ जाओ, और फिर हम लोग नीचे जो लिकोराइस है इसके बारे में बात करेंगे, लिकोराइस के बारे में। तो पहले एक बार आप लोग चैट सेक्शन में आओ। वेरी गुड। स्ट्रेप्सिल्स, सुअलिन, विक्स, कोफॉल,
वेरी गुड, कॉप्सिल्स, बहुत बढ़िया। ये सारे अगर आप देखोगे ना, तो ये सब जो है हमें खांसी में इस टाइप की चूसने वाली टॉफियां आती हैं, है ना, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये सब फेरेंजियल डिमल्सेंट, कैटेगरी इनकी क्या हो गई, फेरेंजियल डिमल्सेंट। ठीक है। यास्टी मधु, अब ये क्या है भाई नहीं पता, लेकिन मधु का मतलब हनी होगा। मुलेठी किसी ने लिखा है, अफजल खान ने, बहुत बढ़िया, मुलेठी। सूदिंग इफेक्ट, हनी, हनी। मेंथॉल, वेरी गुड। लिकोराइस, लिकोराइस क्या होता है, यस, तो लिकोराइस इज मुलेठी, लिकोराइस इज मुलेठी, बिल्कुल सही बात है। और मुलेठी आप लोग यूज करते होंगे, इसका काढ़ा वगैरह शायद बनाते हैं, हमने कभी यूज नहीं करा है, पर आयुर्वेदा में आपको जरूर पढ़ाया जाता होगा। और अभी क्योंकि मैं देख रहा था इसके बारे में, लिकोराइस के बारे में, तो मुझे एक श्लोक भी मिला, पता नहीं वो श्लोक आपके उसमें है या नहीं है कोर्स में, पर मैंने उसका स्क्रीनशॉट ले लिया है ना, वो मैं आपको दिखा भी देता हूँ, मुलेठी के बारे में, लिकोराइस के बारे में। तो लिकोराइस, पहले तो मैं यहीं पे लिख देता हूँ, आल्सो कॉल्ड एज मुलेठी। ठीक है। और इसका हम लोग क्या करते हैं, काढ़ा बनाते हैं। आयुर्वेदिक प्रिपरेशन जरूर आती होंगी इसकी, है ना, तो मुझे नहीं चूंकि आइडिया है ये, इसलिए मैं नहीं बता सकता इतना, लेकिन जो मैंने पढ़ा और वो मैं आपको थ्योरेटिकल बता देता हूँ। ठीक है। ये है, ये कुछ इस टाइप का दिखता है लिकोराइस, है ना, ये कुछ इस टाइप का है, हर्ब है, प्लांट है ना, और इसका नाम है मुलेठी। स्वीट वुड भी बोलते हैं। ठीक है। और इसको हम लोग कई बार चाय में भी डालते हैं, चाय में इसके कुछ हम लोग, है ना, डाल देते हैं। लिकोराइस रूट जो होते हैं कैन बी कंज्यूम डायरेक्टली टू गेट रिलीफ फ्रॉम कफ एंड सोर थ्रोट, तो गले में ये बहुत आराम आपको पहुंचाती है। और भाव प्रकाश जो आपकी किताब है, इसमें अगर आप देखोगे आयुर्वेदा टेक्स्ट बुक, तो ये आप याद कर सकते हो, है ना, मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है। यष्टि हिमा गुरु स्वादि चक्षुष्या बल वर्ण कृत, है ना, ये आपको अगर ठीक लगे, आपको याद करने वाला लगता है, तो आप लोग याद कर सकते हो, राइट। तो लिकोराइस हो गया। ये श्लोक किसी को पता था क्या पहले से? अगर किसी को ये श्लोक पता था तो यस लिखो, देखो मैं आपके आयुर्वेदा में भाव प्रकाश में दिया हुआ है। कई लोगों को पता है, 3-4 लोगों को, वेरी गुड। यूनानी नेम भी है इसका, देखो यूनानी। ऐसे आप लोग ना डिस्कशन करते हो, तो आप लोग आपस में ये सब चीजें याद कर सकते हो, है ना। असल उल सूफ, बिल्कुल, बिल्कुल। कोई सुना सकता है क्या श्लोक, कोई सुना सकता है माइक ऑन करके, अच्छा लगेगा, मैंने कभी, कोई सुना सकता है? यस। हाँ सुनाओ। याद नहीं है किसी को? हेलो। ऐसे याद नहीं आ रहा, क्या पढ़ दूँ? अच्छा, याद नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, है ना, चलो कोई पढ़ के ही सुना दे। लो मैंने लगा दिया है, कौन सुनाएगा? यस्ति इमा गुरु स्वादि चक्षुष्या बल वर्ण कृतः सुगंधि शुक्रला कैस्य स्वर्या पित अनिस त्राजितः व्रण शोक विष तृष्णा नानी क्षय अपाह। ठीक है, ठीक है। तो ये हम लोगों ने बात करी लिकोराइस के बारे में, राइट, लिकोराइस के बारे में हम लोगों ने बात करी। तो इसके बारे में मैं आपको कुछ चीजें लिख के दे देता हूँ, जिससे आपको चीजें याद रहें, राइट। तो स्क्रीन शेयर करता हूँ मैं आपके साथ।
फेरेंजियल डिमल्सेंट। फेरेंजियल डिमल्सेंट, ठीक है। तो ये क्या होते हैं? प्रोवाइड सूदिंग इफेक्ट, ठीक है। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, क्या है मैकेनिज्म ऑफ एक्शन? तो दीज मेडिसिन प्रमोट, एक तो क्या करती हैं ये? सिलाइवेशन प्रमोट कर देती हैं, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा? लुब्रिकेशन हो जाएगा। एंड डिक्रीज एफरेंट इम्पल्सेज फ्रॉम inflamed pharyngeal mucosa, ठीक है। तो जो हमारा इन्फ्लेम्ड फेरिंजियल म्यूकोसा है, यहाँ से जो इम्पल्सेस जा रही हैं, है ना, कहाँ जा रही हैं? कप सेंटर में। उनको ये क्या करेगा? डिक्रीज कर देगा। तो अल्टीमेटली जब हमारे सिग्नल ही नहीं पहुंचेंगे तो हमारा कफ क्या हो जाएगा? ऑटोमेटिकली रिड्यूस होने लगेगा, राइट। और ज्यादातर ये कैसे एक्ट करती हैं? एक्ट लोकली, ठीक है। एक्ट लोकली। तो समझ में आ गया होगा। और अगर यहाँ पे हम लोग देखें, हाँ, लोजेंजेज हो गया, सिरप, ग्लिसरीन एंड लिकोराइस, मुलेठी, ठीक है। देन अब हम लोग बात करेंगे ड्रग्स फॉर ड्राई कफ, एंटीटसिव के बारे में। तो एंटीटसिव मैंने हेडिंग डाल दी है जानबूझ के, जिससे आपको याद रहे। और ये क्या हो गई आपकी? ड्रग्स फॉर ड्राई कफ। क्योंकि एंटीटसिव आपको कहाँ पे यूज करना है? सूखी खांसी में यूज करना है, ठीक है। और ये कैसे काम करती हैं दवाइयां? तो दीज ड्रग्स सप्रेस the cuff center by increasing threshold of cuff center। ये क्या करती हैं, है ना, ये थ्रेशोल्ड को बढ़ा देती है, इंक्रीजिंग थ्रेशोल्ड। थ्रेशोल्ड आपको पता है क्या होता है ना? थ्रेशोल्ड कम या ज्यादा होना। जैसे मान लो कोई इरिटेटिंग नेचर का है ना, तो किसी किसी का थ्रेशोल्ड बहुत कम होता है, थ्रेशोल्ड कम है। तो जिनका थ्रेशोल्ड कम है उनको गुस्सा जल्दी आएगी। जिनका थ्रेशोल्ड ज्यादा है उनको गुस्सा देर में आएगी। इंग्लिश का वर्ड है थ्रेशोल्ड। थ्रेशोल्ड का मतलब मिनिमम कितना चाहिए, मिनिमम आपको कितना स्टिमुलस चाहिए।
तो तुम्हारे बैच में या तुम्हारे रूममेट या तुम्हारे बैचमेट्स में देखा होगा, किसी से मजाक कर दो तो एकदम उनको गुस्सा आ जाती है, तुमने ऐसा कैसे बोल दिया, तुमने वैसा कैसे बोल दिया, तुम बड़े बेकार आदमी हो, आज से बात मत करना, आज से जो है ये वो फलाना ढिमाका, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुरंत गुस्सा। मजाक उनसे आप कर ही नहीं सकते, जरा सा मजाक करोगे तो एकदम नाराज हो जाएंगे। तो ऐसे लोगों का थ्रेशोल्ड बहुत कम होता है, उनका बर्दाश्त करने का थ्रेशोल्ड बहुत कम है, हंसी मजाक करने का थ्रेशोल्ड बहुत कम है। कुछ लोगों का थ्रेशोल्ड बहुत ज्यादा होता है, आप उनसे कैसे भी बोल दो, गालियां भी दे दो, वो तब भी हंसते रहेंगे, है ना, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है। जिसको हम लोग बोलते हैं बड़े बेशर्म है, बड़ा बेहया है, इसको कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। ऐसे ही हर चीज का थ्रेशोल्ड होता है। अगर जरा सी सुई चुभ गई, तो जिन लोगों का पेन का थ्रेशोल्ड कम है, बर्दाश्त करने का थ्रेशोल्ड कम है, उनको जरा सी सुई चुभ जाएगी, आंसू निकल आएंगे, रोने लगेंगे, है ना। पुराने जमाने में जैसे वो होता था कि राजकुमारी इतनी कोमल थी, है ना, कि फ्लावर की पत्ती गिरी और उनका जो है वो स्किन घायल हो गई। इतना थ्रेशोल्ड कम होता था राजकुमारी लोगों का, है ना। तो ये वैसे तो हाइपर बोला अलंकार है ये, अतिशयोक्ति अलंकार, है ना, क्योंकि आपको भी पता है कि फ्लावर की पत्ती से किसी के घाव नहीं हो जाएगा। तो थ्रेशोल्ड समझा रहा हूँ। तो अगर हमारे कफ सेंटर का थ्रेशोल्ड हम बढ़ा दें, तो हमारे गले में प्रॉब्लम है, वहां से सिग्नल हमारा कफ सेंटर पे गया, लेकिन उतने में अब हमारा कफ सेंटर स्टिमुलेट नहीं होगा। तो ये एलोपैथिक मेडिसिन इसी तरीके से काम कर रही है, वो क्या कर रही है, प्रॉब्लम को नहीं खत्म कर रही है, लेकिन कफ सेंटर के थ्रेशोल्ड को बढ़ा दे रही है, जिससे खांसी आनी बंद हो जाएगी। ठीक है। अच्छा, अब आपको ज्यादातर लोगों को लग रहा होगा कि मैं एलोपैथिक का होने के बाद एलोपैथिक की बुराई क्यों कर रहा हूँ। तो एक्चुअली कफ के ट्रीटमेंट में सिर्फ इतनी ही बात नहीं है कि हमने कफ सेंटर को सप्रेस कर दिया। तो जब हम कफ का ट्रीटमेंट करते हैं तो दो चीजें हैं। पहला, एक तो हमने क्या करा, सिम्टोमेटिक, सिम्टोमेटिक टू डिक्रीज कफ, और दूसरा मेडिसिन टू ट्रीट कॉज। ये दूसरा पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखो क्या होता है, आपने बहुत सारे मरीज देखे होंगे जिनको खांसी आ रही है, राइट। आपने क्या करा या डॉक्टर ने क्या करा या कई मरीज इतने इंटेलिजेंट होते हैं कि वो लोग कफ सिरप बाजार से ले लेते हैं, कफ सिरप पीते हैं, उनसे खांसी ठीक हो जाती है। ठीक है, फिर कफ सिरप खत्म हो जाता है, खांसी फिर से स्टार्ट हो जाती है। फिर वो क्या करते हैं, दूसरा कफ सिरप ट्राई करते हैं, फिर खांसी ठीक हो जाती है। फिर इसको स्टॉप करते हैं, फिर से कफ रीस्टार्ट हो जाता है। फिर वो डॉक्टर के पास आते हैं कि बाजार में हमने सारे कफ सिरप पी लिए, कोई फायदा ही नहीं हो रहा है ना। जब तक पीते हैं तब तक ठीक रहता है, जैसे ही बंद करते हैं वैसे ही स्टार्ट हो जाता है। ऐसे मरीज आपको बहुत सारे मिलेंगे, हमें तो कोई कफ सिरप फायदे नहीं करता है। पियो तो ठीक रहते हैं जैसे ही। तो पियो तो ठीक क्यों रहते हैं, क्योंकि कफ सिरप का काम है खांसी को दबा देना, लेकिन दोबारा क्यों स्टार्ट हो गई, क्योंकि आपने कॉज को ट्रीट नहीं करा। ठीक है, तो एक बार चैट सेक्शन में आ जाओ। आपने देखा है ऐसे मरीज जिन लोगों ने देखा है या सुना है, वो लोग यस लिखें पहले। देखो कितने सारे लोगों ने देखा है। ठीक है, तो अब आप समझ गए, अब आप समझ गए। निखत आदमी, डॉक्टर निखत आदमी। निखत तुम लखनऊ से, एक्चुअली निखत लखनऊ।
इंटर्नशिप, आज बात हुई थी ना, आज से क्लास स्टार्ट करिए, ठीक है, गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड निखत। तो ये समझ में आया। तो ये जो खांसी का जो है, खांसी का जो कफ का है, ये आपको समझ में आया। तो अब अभी तक मैं आपसे क्या कह रहा था कि हमारे पास ऐसी दवाइयां हैं जहां पे हम कफ सेंटर को सप्रेस कर देते हैं, खांसी को दबा देते हैं, लेकिन एक्चुअली जो है ऐसी बात नहीं है, क्योंकि ऐसा अगर कोई एलोपैथिक डॉक्टर कर रहा है तो वो गलत कर रहा है। तो हमें क्या करना है, हमें दो काम करने हैं। एक तो कफ सिरप देना है, लेकिन कफ सिरप के साथ में मेडिसिन टू ट्रीट कॉज भी यूज करनी है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं देखो एक बड़ी बढ़िया बात लिख दे रहा हूँ, है ना, जिससे आपको याद रहे। क्या है, नोट करके लिख लो आप लोग, नोट। मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ ड्राई कफ क्या है? मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ ड्राई कफ एज, कोई बताएगा? मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ ड्राई कफ इज, जल्दी से बताओ, कोई बताएगा? सूखी खांसी का, वायरल, वेरी गुड, और बताओ, बहुत बढ़िया, एलर्जिक, डस्ट, एलर्जन, बहुत बढ़िया, सोनिया, यस। तो ज्यादातर लोगों का सही है, एलर्जन भी बहुत कॉमन है, वायरल भी बहुत कॉमन है ना। और लेकिन इसमें एक मजेदार बात है, जैसे जो एलर्जन है या वायरल है, ये ज्यादातर जो है 4-5 दिन में ठीक हो जाते हैं। इनमें ट्रीटमेंट अगर आप कफ सिरप दे दो तो खांसी बंद हो जाती है। लेकिन अगर किसी को बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है, अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है, तो आपको एंटीबायोटिक या एंटीमाइक्रोबियल देना ही पड़ेगा। सेल्फ से ठीक होने के चांसेस कम होते हैं, 10-20% उसमें भी हमारी बॉडी की इम्यूनिटी क्योर कर ले जाती है। लेकिन जो मैंने बताया कि कफ सिरप पिया, फिर ठीक हो गया, फिर हुआ, फिर ठीक हो गया, फिर हुआ, फिर ठीक, इसका मतलब कि जबरदस्त बैक्टीरियल इन्फेक्शन है और हमारी बॉडी उसको क्योर नहीं कर पा रही है। ऐसी स्थिति में आपको ट्रीटमेंट में कफ सिरप के साथ एक एंटीबायोटिक भी देनी पड़ेगी। ये बात आ गई समझ में? तो मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ ड्राई कफ इज इन्फेक्शन, है ना, मे बी बैक्टीरियल, मे बी वायरल, ठीक है। अगर बैक्टीरियल है तो आपको नीड एंटीबायोटिक्स, ठीक है, एंटीबैक्टीरियल। वायरल है देन नो नीड, क्योर स्पॉन्टेनियसली, अपने आप ठीक हो जाता है। बट समटाइम्स एंटीबायोटिक इज रिक्वायर्ड अब आप देखो, अगर वायरल इन्फेक्शन है तो आपको एंटीबायोटिक देने की जरूरत नहीं है, आपने कफ सिरप दिया और उसी से आपका क्या होगा, ठीक हो जाएगा, क्योंकि हफ्ते भर हमारा लगभग ठीक होता है। वायरल जो है नॉर्मली क्या होता है, 1 वीक में रिकवरी हो जाती है। तो एक हफ्ते में कफ सिरप आपका चल जाएगा 1 बोतल, है ना, और इसके बाद वो तब तक ठीक हो जाएगा। लेकिन तब भी कभी कभी एंटीबायोटिक रिक्वायर्ड होती है वायरल में भी। अब वायरल में हम लोग एंटीबायोटिक क्यों देते हैं, जल्दी से बताओ चैट सेक्शन में। एजिथ्रोमाइसिन, बिल्कुल निखत, यस, टू प्रिवेंट सेकेंडरी इन्फेक्शन। क्योंकि वायरल इन्फेक्शन मान लो हुआ है गले में, इस बात को समझो, वायरल इन्फेक्शन हुआ है तो यानी कि गला खराब हो गया, लाल हो गया, इन्फ्लेम्ड हो गया,
अब वहां पे जरा सा भी आपने गंदा पानी पिया, जरा सा भी कुछ गड़बड़ करा, तो तुरंत बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाएगा। और अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया तो फिर आपको बाद में एंटीबायोटिक देनी पड़ेगी। तो इस वजह से ज्यादा बेटर ये होता है कि अगर सूखी खांसी आ रही है और आपका अगर एक्सपीरियंस इतना ज्यादा नहीं है, आप नहीं समझ पा रहे हैं कि ये बैक्टीरियल है या वायरल है, तो बेटर है कि कफ सिरप प्लस एंटीबायोटिक आप पहले से ही स्टार्ट कर दो। क्योंकि बैक्टीरियल है तब भी ठीक हो जाएगा, वायरल है तो हमारा बैक्टीरियल इन्फेक्शन प्रिवेंट हो जाएगा। क्योंकि अगर आपने 5 दिन पिलाया और इसके बाद उसको सेकेंडरी इन्फेक्शन हो गया तो उसकी 5 दिन बीमारी और बढ़ जाएगी, और मरीज आपको कहेगा पता नहीं कैसे डॉक्टर है इतने दिन लगा दिए ठीक होने में। ठीक है, ये बात आ गई समझ में? तो बट समटाइम्स एंटीबायोटिक इज रिक्वायर्ड टू प्रिवेंट सेकेंडरी इन्फेक्शन, सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन। सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन क्यों हो जाएंगे समझ में आया? क्योंकि वायरस की वजह से ऑलरेडी गला डैमेज है आपका, ऑलरेडी जो है म्यूकोसा आपकी डैमेज है। तो अब जरा सा भी मौका अगर मिला तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन तुरंत हो जाएगा। इस वजह से इट इज बेटर टू गिव द एंटीबायोटिक। ठीक है, अब कौन कौन सी एंटीबायोटिक्स यूज कर सकते हैं? तो ऐसी कोई चॉइस बहुत ज्यादा नहीं है, बहुत सारी एंटीबायोटिक्स हैं जो आप दे सकते हैं। जैसे कि निखत ने बताया है ना, और अभी कोविड में भी हम लोगों ने देखा एजिथ्रोमाइसिन, है ना, या सिफिक्सिम, इवन है ना लिवोफ्लॉक्स एटसेट्रा। इसको बाद में हम पूरा प्रिस्क्रिप्शन विद डोज आपको बता देंगे, अभी आप लोग याद करो। तो कई सारी हैं, इवन पेनिसिलिन ग्रुप भी दे सकते हैं, ऑगमेंटिन वगैरह दे सकते हैं, है ना, कोएमॉक्सिक्लेव, बहुत सारी दे सकते हैं। क्योंकि ज्यादातर ये सब आजकल जो एंटीबायोटिक्स हैं या तो इंटरमीडिएट स्पेक्ट्रम है या ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, और गले में इन्फेक्शन में ज्यादातर एंटीबायोटिक्स काम कर जाती हैं, राइट? तो कोई भी आप जो है दे सकते हैं। ठीक है, ये समझ में आया? ठीक है, तो हम लोग ये पढ़ रहे हैं ड्रग्स फॉर ड्राई कफ। तो चलो आज इतना ही रखते हैं, कल फिर देखते हैं। और यहाँ तक आई थिंक सबको पिक्चर क्लियर होगा। कल हम लोग पढ़ेंगे कि कौन कौन से कप सिरप आते हैं, कौन कौन से कप सिरप आते हैं, कैसे हम लोग यूज करते हैं, क्या एडवांटेज हैं, क्या डिसएडवांटेज हैं, है ना। तो पढ़ेंगे हम लोग इसको, मैं बड़े अच्छे से आप लोगों को पढ़ाता हूँ। एमबीबीएस में तो हम एक ही दिन में पूरा लेक्चर खत्म कर देते हैं, लेकिन आपको हम 3-4 दिन इसलिए पढ़ा रहे हैं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक बार अगर आपको इसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तो आप खांसी के लिए ये आपको जीवन जीवन भर ये चीज काम आएगी और आप इसका इलाज करने में सक्षम रहोगे, राइट? तो थैंक यू, गुड नाइट, है ना। कोई सवाल अगर पूछना है तो जल्दी से आप 1-2 सवाल पूछ सकते हो, है ना। मैं माइक भी ऑन कर दे रहा हूँ। सर कोई तरीका है जिससे थोड़ा बहुत आइडिया लगे कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या वायरल? तो ऐसे वायरल में क्या होता है, एक तो एलर्जिक तो आप पहचान सकते हैं आराम से, है ना, क्योंकि एलर्जिक में आपको राइनोरिया भी होता है, आंखों में भी हो रहा होता है। ऐसे ही वायरल में आप देखोगे कई बार जुकाम के साथ में होता है ना, तो हल्का बुखार होता है ना। और मतलब आप देखते देखते थोड़ा सा आपको अंदाजा लगने लगेगा। अदरवाइज बहुत क्लियर कट कोई तरीका नहीं है कि हम लोग पहचान सकें, या कोई क्लियर कट एकदम सिम्टम्स नहीं है कि हम पहचान सकें कि ये बैक्टीरियल है या वायरल। तो अगर ड्राई कफ आ रहा है तो इट इज बेटर कि आप एंटीबायोटिक विद कफ सिरप दे दें, है ना। बैक्टीरियल में फीवर आ जाएगा, लेकिन कई बार बैक्टीरियल होता है फीवर नहीं आता है क्योंकि सिर्फ गले में लोकलाइज इन्फेक्शन हो जाता है ना। कॉमन कोल्ड के साथ अगर है तो हम वायरल बोल सकते हैं। ठीक है,
चेस्ट में कंजेशन वगैरह अगर है तब तो आपको एंटीबायोटिक देनी ही पड़ेगी, अदरवाइज फिर चेस्ट में इन्फेक्शन होने के चांस रह जाएंगे। स्नीजिंग है तो एलर्जी के ज्यादा चांस रहेंगे दिनेश, है ना। बैक्टीरियल या वायरल में स्नीजिंग कम होती है, एलर्जिक में ज्यादा होती है। फेरेंजियल डिमल्सेंट के बारे में अभी हम जब ट्रीटमेंट बताएंगे तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि कौन सा ज्यादा इफेक्टिव है। फेरेंजियल डिमल्सेंट में आपको जो सूट कर जाए, और कई आयुर्वेदिक के अलावा आपको हम बताएंगे कि एलोपैथिक के भी आते हैं। जैसे कुछ बच्चों ने ऊपर लिखा था, एक टस्क्यू के नाम से आता है, एक एलेक्स के नाम से आता है, तो ये एलोपैथिक फेरेंजियल डिमल्सेंट है। और क्योंकि अब मुझे तो एलोपैथिक ही हमेशा ज्यादा अच्छी लगती है। आयुर्वेदिक में एक हनीटस करके आती है, हनी की होती है, तो हनीटस है जो कि सूदिंग इफेक्ट हमारे देते हैं, है ना। तो हनीटस शायद डाबर वालों की है, हिमालय वालों की है। तो आपको आयुर्वेदा में ज्यादा से देखोगे तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। और मुलेठी वाले भी कोई ना कोई जो है सिरप्स आते होंगे। स्टेप्सिल्स तो आती ही है, जो तो सबको पता होगा, बहुत कॉमन मेडिसिन है, राइट, बहुत कॉमन मेडिसिन है। तो अभी हम लोग पढ़ेंगे, अभी कल परसों अभी 2-3 दिन हम लोग इसी को पढ़ेंगे। फिर 2 दिन तो कफ में लगेगा, फिर अभी ब्रोंकियल एस्थमा पढ़ेंगे, राइट। लिंक्टस भी आते हैं। लिंक्टस जो है हमारे क्या होते हैं कि उनको हम लोग बात करेंगे, ये बहुत स्लोली पूछते हैं तो थोड़ा सा। हाँ, किसी को पूछना है, डॉक्टर नटली में है। ठीक है, चलो फिर इतना ही रखते हैं। ठीक है, तो ओके, बाय बाय, गुड नाइट, गुड नाइट टू ऑल। मैंने आईडी बदल दी है, जाकिर अहमद, बाय। आईडी बदल दी। एक्चुअली उसमें जो है रजिस्ट्रेशन में प्रॉब्लम हो गई थी, क्योंकि रजिस्ट्रेशन जो फुल हो गए थे। हम लोगों ने 500 लोगों का रजिस्ट्रेशन लिया हुआ है, और उसमें ट्रायल क्लास में और इधर उधर से वो रजिस्ट्रेशन फुल हो गए। तो नई आईडी बना के हम आपको नई वो शेयर कर देंगे। तो नए रजिस्ट्रेशन आपको सबको दोबारा करना पड़ेगा, राइट, क्योंकि पुरानी आईडी के रजिस्ट्रेशन फुल हो गए थे। उसको मैंने बहुत कोशिश करी दोबारा से रिवाइव करने की, वो रिवाइव नहीं हो पा रहा है। तो एक बार सबको दोबारा से रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो जैसे मेरे को टाइम मिलेगा मैं आपको नई आईडी शेयर कर दूंगा, नया रजिस्ट्रेशन फॉर्म शेयर कर देंगे, तो आप लोग फिर उसमें उसको कर देना, राइट। ओके, गुड नाइट टू ऑल।